अभी ये डीप फ्रीज का मतलब सिंगल डोर फ्रिज का गैस चार्जिंग कर रहे हैं। इसके चेम्बर में चाकू लग के होल हो गया था तो पूरा गैस लीक हो गया था। अभी हम लोग नया चेम्बर डाल के इसमें गैस डाल रहे हैं। ये पुराना चेम्बर है, इसमें चाकू लग गया था जिसके कारण इसको चेंज कर गए हम लोग। अब इसमें गैस डाल रहे हैं। गैस डाल के इसको अभी चालू कर रहे हैं। ये चेम्बर है, लगा चुके फिटिंग करके हम लोग गैस डाल रहे हैं। अभी इसको चालू कर रहे हैं।